अगर आप एक स्मार्ट डिजिटल अलार्म क्लॉक की तलाश में हैं, तो आपके लिए यहाँ USB रिचार्जेबल डिजिटल अलार्म क्लॉक बिल्कुल सही है। यह क्लॉक न केवल आपको समय दिखाती है, बल्कि इसमें तारीख, तापमान और बैकलाइट LCD डिस्प्ले भी है, जो आपको और भी अधिक जानकारी देता है। इसमें 3 अलार्म सेट करने की सुविधा है, जिससे आप अलार्म को अपनी पसंद के हिसाब से सेट कर सकते हैं। इस क्लॉक को आप USB से चार्ज कर सकते हैं, जिससे आपको बार बार बैटरी बदलने की चिंता नहीं करनी पड़ेगी। अब आपके बेडरूम को और भी स्मार्ट बनाने के लिए खरीदे USB रिचार्जेबल डिजिटल अलार्म क्लॉक। इसका लिंक मिल जाएगा बायो में।